गुड मॉर्निंग दोस्तों। होम्योपैथिक मेडिसिन फॉर स्नोरिंग, खर्राटे के लिए होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन। पहले 3 दवाओं का एक कॉम्बिनेशन बनाएंगे जिसमें पहली दवा कॉस्टिकम 30 और दूसरी दवा लेमना माइनर 30 और तीसरी दवा ओपियम 30। इस कॉम्बिनेशन से 15-15 बूंद दवा सुबह, दोपहर और शाम 3 बार पीना है और साथ में WL-45 की 15-15 बूंद सुबह, 15 बूंद दोपहर और 15 बूंद शाम 3 बार इसे भी लेना है। धन्यवाद।